क्या आप जानते हैं कि कछुए और खरगोश की दौड़ की कहानी के पीछे कुछ रोचक तथ्य हैं? कछुए की धीमी चाल के बावजूद उसकी दृढ़ता और निरंतरता उसे जीत दिलाती है। वहीं खरगोश की तेजी और आत्मविश्वास उसे आराम करने पर मजबूर कर देता है। कछुए की उम्र लंबी होती है और वह धैर्य का प्रतीक है। खरगोश की फुर्ती और चपलता उसे जंगल का एक तेज धावक बनाती है। कछुए की कठोर खोल उसे सुरक्षा प्रदान करती है। खरगोश की मुलायम फर उसे ठंड से बचाती है। तो आप किससे प्रेरित होते हैं? कछुए की स्थिरता से या खरगोश की गति से? या फिर दोनों से कुछ सीखने की कोशिश करेंगे?